आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही टेस्टी गेहूं के आटे से बना चटपटा नाश्ते की रेसिपी शेयर करूंगी। आज की ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। ये नाश्ता बहुत ही लजीज और जायकादार लगता है। तो चलिए देरी किस बात की, हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने आटे को गूंद कर लिया है। रोटी के लिए आटा गूंदते हैं तो वो थोड़ा सॉफ्ट होता है, लेकिन इस नाश्ते के लिए हमें थोड़ा सा टाइट आटा चाहिए। हमने बिल्कुल इसी तरह टाइट आटा को गूंद कर लिया है। अब हम इसकी लुइयाँ बनाएंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लेकर इसकी लुइयाँ बनाना है। हम रोटी के लिए लुई बनाते हैं, उससे थोड़ी मोटी ही रखेंगे। देखिए मैंने इसकी 5 लुइयाँ बना ली है। अब हम एक चकला लेंगे और लुई को सूखे आटे में डालकर चकले पर रख देंगे और रोटी बनाते हैं इसी तरह इसे बेलकर बनाना है, लेकिन रोटी से थोड़ी मोटी बनानी है। ये देखिए मैंने रोटी बना ली है। तो इस तरीके से हमें रोटी बना लेनी है। अब हम छुरी की मदद से इसके चारों तरफ हल्का हल्का सा कट करके ये पार्ट निकाल देंगे, ताकि हम जो नाश्ता बना रहे हैं उसके लिए कटिंग करने में हमें आसानी होगी। और ये देखिए हमने चारों तरफ से कट लगाकर वो पार्ट को हटा दिया है। और फिर से हम इस चौकोर रोटी को 3 हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। ये देखिए, और फिर हम दूसरी तरफ से भी कट लगा देंगे। और इस तरह से कट लगाने के बाद हम एक पीस लेंगे। इसके ये दोनों कोने ये ऐसे दबा देंगे और पीछे की साइड ये दोनों कोने को अच्छे तरीके से दबा देंगे। और इन कोनों को पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस अंगूठे से इसको दबा देंगे। सिंपल तरीके से बन जाता है। एक पीस को पहले उठाकर दोनों कोनों को दबा देना है और फिर दोनों कोनों को पीछे की तरफ ले जाकर चिपका देना है। ये देखिए हल्का सा दबा देना है। तो बस इस तरीके से जितनी भी हमने लुई बनाई है उनकी रोटी बनाकर कट करके उसका इस तरह नाश्ता बना लेना है। तो ये देखिए हमने जितनी भी लुई बनाई थी उन सब का इस तरीके से हमने नाश्ता बना लिया है। चलिए अगली तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई गैस पर रख दी है। उसमें पानी गर्म होने रखा है। मैंने 3 से 4 गिलास पानी डाला था। अब हम यहाँ पर डालेंगे 1 से 2 टेबलस्पून तेल। पानी अच्छा गर्म हो गया है और अब हम यहाँ पर जितना भी हमने नाश्ता बनाया है उसे चम्मच से डालना। अगर आप हाथों से डालेंगे तो गर्म पानी के छींटे भी लग सकते हैं। तो यहाँ पर हमने 1 से 2 टेबलस्पून तेल भी डाला था, जिसकी वजह से ये नाश्ता एक दूसरे से चिपकेगा नहीं। और इस तरह चम्मच से नाश्ते को हिला देना ताकि वो नीचे तले में चिपके नहीं। और अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को हाई करेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर हम इसे 5 से 6 मिनट के लिए उबाल लेंगे। और थोड़ी देर के बाद ये नाश्ता पानी के उबलने पर एकदम ऊपरी सतह पर आ गया है। मतलब ये नाश्ता अच्छे तरीके से बॉयल हो गया है, पानी में अच्छे से पक गया है। तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे। इसे ज़्यादा देर तक बॉईल नहीं करना है, वरना ये थोड़ा सा गीला गीला लगेगा। तो जब इस तरीके से नाश्ता ऊपर तैरने लगता है तो हम इसे एक छन्नी में निकाल लेंगे ताकि ये सारा पानी नीचे चला जाए। और इस तरीके से छन्नी में निकालने के बाद में आप इस नाश्ते को किसी प्लेट में रख देना और पंखे के नीचे इसको हल्का सा ठंडा होने देना। तो ये देखिए इस तरीके से हमने छन्नी में रखा और इस पानी को हमें फेंकना नहीं है। अभी हम आगे इसका इस्तेमाल करेंगे। अब हम अगला प्रोसेस करते हैं। गैस पर हमने एक कढ़ाई रखी है। इसमें हमने 2 चम्मच तेल गर्म होने के लिए रखा है। तेल गर्म हो जाए उसके बाद में हम आधा टेबलस्पून साबुत ज़ीरा डालेंगे। 1 टेबलस्पून कूटा हुआ लहसुन को बारीक बारीक टुकड़ों में भी काट सकते हो। लहसुन को तेल में हल्का सा फ्राई होने देंगे। उसके बाद में हम यहाँ पर डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। मैंने यहाँ पर 2 मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक चॉप कर लिया है। तो यहाँ पर हमें लहसुन और प्याज को बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई नहीं करेंगे, बस हल्का सा गुलाबी कलर आना चाहिए, इतना हमें फ्राई करना है। या फिर प्याज अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो जाना चाहिए। और ये देखिए यहाँ पर प्याज और लहसुन हल्के से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम यहाँ पर डालेंगे 1 टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर,
लाल मिर्च की वजह से हमारा जो नाश्ता है उस पर बहुत ही अच्छा कलर आएगा। मिर्च को प्याज में अच्छी तरीके से मिला लेंगे और गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। तो अब हम यहाँ पर डालेंगे टमाटर। मैंने यहाँ पर 2 मीडियम साइज़ के टमाटर डाले हैं। साथ में डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और सारी चीज़ों को हम चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे। अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम करेंगे और अब हम इसे ढककर 3 से 4 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। और 3 से 4 मिनट के बाद में हम ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए टमाटर कितने अच्छे तरीके से गल गए हैं। तो टमाटर को बिल्कुल इस तरीके से अच्छे से पका लेना है। चम्मच से सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अब यहाँ पर हम डालेंगे 1 टेबलस्पून पास्ता मसाला और 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर। अगर पास्ता मसाला ना हो तो आप मैगी मसाला भी डाल सकते हो। 1 मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, साथ में डालेंगे 2 हरी मिर्च। तो आपको तीखा कितना पसंद है, हरी मिर्च आप उस हिसाब से डालिएगा। सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला लेंगे और अच्छे से मिलाने के बाद हम यहाँ पर 1 कप पानी डालेंगे और ये वही वाला पानी है जिसमें हमने नाश्ते को उबाला था। तो इस तरीके से अच्छे से मिलाने के बाद इसे ढककर 5 से 6 मिनट के लिए पका लेंगे ताकि शिमला मिर्च अच्छे से पक जाए। छः मिनट पकाने के बाद हम ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए शिमला मिर्च अच्छे से पक गई है। इसे हम चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद में अब हम यहाँ पर डालेंगे नाश्ता जो हमने उबाल कर रखा है और नाश्ते को इस मसाले में अच्छे तरीके से मिला लेंगे। चाहो तो इसे पास्ता भी बोल सकते हो, ये वैसा ही दिख रहा है। तो इस तरीके से हल्के हाथों से चम्मच चलाना है, बिल्कुल सब्ज़ी को जैसे चलाते हैं वैसे ही चलाना है, इसको तोड़ना नहीं है। और मसाले में अच्छे तरीके से मिलाने के बाद इसमें मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ और ये वही वाला पानी है जिसमें हमने नाश्ते को उबाला था और चम्मच से अच्छे तरीके से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद में हम इसे ढककर 2 से 3 मिनट के लिए पका लेंगे। इसे ज़्यादा देर नहीं पकाएंगे। तो चलिए हम इसे ढक देते हैं। 2-3 मिनट के बाद हम ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए यहाँ पर हमारा बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बनके तैयार हो गया है। और ये जो हमारा टमाटर, शिमला मिर्च और पास्ता मसाले वाली जो ग्रेवी है चटपटी सी, उसमें अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है। अब आखिर में बस थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, अच्छे तरीके से मिला लेंगे और मिलाने के बाद में हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो इसे बनाइए, खाइए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों में शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल में अगर आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो नई रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।